लगातार 2 दिन से शाम के समय आंधी तूफान के साथ भारी बारिश के चलते लोगों को बड़े नुकसान उठाने पड़े हैं। इस आंधी तूफान में उल्लासनगर 4 के होटल शिवसागर के पास एक बड़ा पेड़ गिर गया। वहीं रेलवे लाइन पर पानी भर गया था। गोल मैदान पर घुटनों तक पानी भर गया था। कल्याण परिसर, नांदिवली परिसर, तिलक चौक, चिकनघर और मुमरा परिसर में भारी जल जमाव देखा गया। आइए लेते इस पर अधिक जानकारी। सर जी, अभी ये रोड का काम चल रहा था तो बहुत बारिश था, हवा था, तो पानी इधर पानी भर गया। तो 10-15 मिनट के बाद ये झाड़ गिर गए। तो इसके नीचे कुछ गाड़ियां वगैरह है क्या? एक गाड़ी पास हो गया, एक गाड़ी गिर गया एक्टिवा। और कोई जनहानि, कोई दबका नहीं, तो नहीं? कुछ भी नहीं हुआ, ऐसा कुछ हानि हुआ ही नहीं।
कोणार्क, अपना शहर अपनी बातें।